ऑलराइट गाइस, स्वागत है आप लोगों का आज के ब्लॉग में। भी जा रहे हैं आशिक को लेते हैं, उसका देखते हैं, बुलाया वो कहीं तो जाना है, पता नहीं कहाँ जाना है, क्या सीन है। उसके पास जाने से पता चलेगा। ये तो साधन आ गया और आसिफ यहाँ है खड़ा। बाइक ले ले। ले ले चल, बाइक ले ले चले। साला एक तो बाइक निकालता नहीं है, और जब निकालता है तो ये पूछता है ले ले। पहले से निकाल के रखने का ना दोस्त, शाम हुआ नहीं गाड़ी हाथ में रखो। सब हीरो बन के चल रहा है आज। पाँच 500 का दे भाई, 500। हाँ, कार्ड होगा, कार्ड भी नहीं होगा। अरे यार नहीं, और ऑनलाइन कार्ड से भी नहीं होगा। हाँ तो 500 दीजिए पहले फटाक से। छोड़िए फिर छोड़िए, हमको पहले कार्ड तेल दीजिए, हमको लेट हो रहा है। वो सब करते रहिएगा बात में। ऑनलाइन क्या है भाई? कैश। हो फाइनली चलो। सारा दिमाग घुमा दिया मेरा। कान से हॉर्न निकाल रहे बहन। ऑलराइट गाइस, तो हम लोग जा रहे हैं मॉल के साइड आज। क्या दुर्भाग्य हो रहा है कि नाइट में ही निकल रहे हैं। नाइट में रिकॉर्डिंग जो है ना थोड़ी ख़राब हो जा रहा है नाइट में, क्योंकि मैनुअल में कैमरा थोड़ा उंगली करना हमको सीखना पड़ेगा। ऑटो में रखते हैं क्वालिटी पूरा ये हो जाता है, क्या बोलते हैं उसको, कॉम्प्रोमाइज़ हो जा रहा है ऑटो में रखने की वजह से। ये लेके आया अपना BMW। पूरा गाड़ी को लॉस देते हुए जा रहा है, एकदम पूरा मौज में एकदम। पुलिस थाना। अभी गाड़ी चलाएंगे रॉकेट जैसा, एकदम रॉकेट बनना नहीं है, पर रॉकेट बना देना है गाड़ी को, है ना। लेकिन रॉकेट जैसा उड़ना नहीं है। हाँ, सही लाइन यह है कि गाड़ी को रॉकेट जैसा वो चलाना है, लेकिन रॉकेट जैसा उड़ाना नहीं है, पर रॉकेट जैसा चलाना है तेज़। थोड़ा ट्रैफिक से निकल जाऊँ तब ना। दीदी एक हाथ से चला रही दीदी, वाह। अच्छा, हैंड पोजिशन तो ऐसा है। और आज हम रॉक स्टडी ऑफ करके रखे हैं। बेसिकली जो DJI में आता है ना स्टेबलाइजेशन, तो उसको भी चेक करेंगे कितना अच्छा है स्टेबलाइजेशन इसका।
बिना स्टेबलाइजर के कैमरा सारे से रिकॉर्डिंग है, कैमरा तो लेंस छोटा हो जाता है। हमें भी डिटेलिंग में थोड़ा सैक्रिफाइस होता है। अब चेक करेंगे क्या सीन है। यहाँ से चलेगा बेसिक गाड़ी, साधन निकला पूरा उड़ के। ओ हो। आओ कभी हवेली में। क्या हो रहा है यार, टायर में मेरे को कॉन्फिडेंस नहीं मिल रहा है टर्निंग में। कॉन्फिडेंस क्यों नहीं मिल रहा है, दैट्स द क्वेश्चन। मेरा थार अच्छा लगता है जिसका भी है, मस्त लाइट लगा के रखा 2 ऊपर में। भाई यहाँ क्यों जाम है इतना आज। ओहो हो, आज जेएफसी का मैच है, जमशेदपुर फुटबॉल क्लब वर्सेस आई डोंट नो, और किसी का मैच है आज। ये किरण स्टेडियम है ना, पूरा भीड़ इसीलिए लगा हुआ। शेट यार। हो। बोल तो रहा था, मैसेज वही किया है मॉल के लिए। ठीक है, ठीक। कहाँ मॉल जा रहे? मॉल। तो हम लोग जा रहे हैं मॉल। अरे पूरा सांप बन रहा साले।
से गाइस कोशिश रहेगा एवरीडे ब्लॉग का। मॉल पहुंचने वाले हैं अभी। मॉल का चकाचौंध ही अलग है, क्या चमक रहा है ना, बढ़िया एकदम। लेट्स गो इनसाइड। बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा बे। आसिफ भाई नया नया जूता लेते हुए। हाँ 44 एक सेकंड। चल अच्छा दिख रहा है, एक नंबर। हाँ कितना? 20। और राइट गाइस, मॉल से निकल गए, हम लोग चल रहे हैं कॉफ़ी पीने के लिए। एंड कहाँ जा रहा? अमेरिका में हो जा रहा? ऑलराइट गाइस, सभी निकलते हैं घर की तरफ। हो गया आज का राइड, थोड़ा बहुत जाने में होगा राइड अभी। चला मॉल में रोक लिया था, कैमरा देखा, बोला लेके नहीं जा सकते कैमरा। आधार कार्ड जमा लिया, उसके बाद जाने दिया मेरे को। अलग अलग रूल बना के रखा है, बोलता छोटा छोटा कैमरा लेके नहीं जाना। बोला तो हेलमेट कैमरा है, बोला रिकॉर्डिंग होता है ना इसमें भी, तो नहीं लेके जा सकते। सब वहाँ पे सब गलत गलत करता है, छोटा कैमरा ले आके छुपा देता है इधर उधर। वही लन फन बता रहा था, ट्रायल रूम और ये और वो, तो नहीं लेके जा सकता। मतलब सही है, चलो कोई बात नहीं लेके जाएंगे, क्या कर सकते हैं। आधार कार्ड जमा ले लिया था। पुलिस, ओ हो जाम लगने वाला है। अभी गेम से छूटा है सब स्ट्रेट। बहुत हेवी जाम लगने वाला है। आते समय भी जाम था, जाते समय भी जाम हो जाएगा। क्या इतना शहर में कहाँ गाड़ी चलाएगा आदमी, जाम इतना होता है, परेशान हो गया आदमी जाम से। बहुत हेवी जाम है, सब अभी गेम देख के निकला है। फंस गया भाई, वहाँ पे भीड़ देख भाई, भीड़। हाय
भाई साहब भीड़, एक बार में पूरा ग्राउंड निकल रहा बाहर। प्रॉब्लम ये है कि सब रोड साइड से नहीं जा रहा है, सब ऐसे क्रॉस करके बैरिकेड तोड़ के जा रहा है सब। ये सबसे बड़ा रीज़न है जाम लगने का। मैं तो इज्जत से सब निकले एक साइड से जाएं तो आराम से निकल सकता है बिना जाम का, लेकिन सब ऐसे बैरिकेड तोड़ के जाएगा तो हो गया, फिर जाम तो लगना ही है। चल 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 निकल ले इससे पहले कि जाम और हो जाए। ओह, जाम से निकल गए हैं गाइस। फिर जाम है आगे, इसकी जात का। काहे काहे छपरीगिरी कर रहा है स्कूटी वाला। पटका पटकी करके चला रहा, इसकी माँ का जाम में फंसा दिया। अरे चल भाई, चल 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 चल। देखो बीच रोड में साला घुमा रहा गाड़ी। ओके गाइस, अब जा रहे घर की तरफ। थोड़ा सा ट्रैफिक से हटो, ये साले गेट खोल के कह रखा है। ऑटो वाला सब अलग परेशान है, साला रेस करते रहता रोड में। एक का पीछे एक चलना चाहिए तो एक दूसरे को ओवरटेक करते चलेगा ये लोग। साला कैसे चलाता है यार, स्ट्रीट बर्नर है, बहुत भयंकर चलाता है। ट्रैफिक में से हम लोग से नहीं, मेरे से नहीं चलता है। चलेगा मैं भी प्रैक्टिस के बाद, जैसे ये सब जगह में फट फुट निकल जाता है।
अपन से नहीं हो पाता है, बनना तो पड़ेगा। यहाँ तो ये तो एकदम टाइट स्पॉट है। चलिए मौलाना साहब जल्दी चलिए। कोई टेनर उनर ट्रैफिक में नज़र नहीं आएगा, वो लोग सिर्फ मेन हाईवे में नज़र आता है आसपास। वो अच्छा वो ब्रेक लगा रहे हैं, सोचो उससे सीधा निकल जाएंगे यहाँ से, साला भन से ना निकल गया बिना किसी हॉर्न वॉर्न के। ओह ऑलराइट गाइस, आप लोगों से मिलता हूँ कल एक नए व्लॉग में। क्या बाबू? हाय साला, ये लोग सियाना राइडर है, समझा ना, ये लोग हेलमेट वेलमेट थोड़ी लगाता है, कोई सेफ्टी वेफ्टी नहीं इसे। जहाँ अच्छा बंद कर रहे